साल 1956 की एक सर्द रात थी। लोग गहरी नींद में थे, तभी समाचार आया, आंध्र प्रदेश के महबूब नगर में एक भीषण रेल दुर्घटना हो गई है। 100 से अधिक यात्रियों की जान चली गई। यह खबर पूरे देश में आग की तरह फैल गई। अखबारों की सुर्खियां चीख रही थीं, रेलवे मंत्रालय की लापरवाही, सरकार जवाब दे। उस समय लाल बहादुर शास्त्री भारत के रेल मंत्री थे। संसद में हंगामा मचा था। विपक्ष तीखे सवाल उठा रहा था, लेकिन शास्त्री जी चुप थे, बिल्कुल शांत। किसी ने नहीं सोचा था कि वे क्या करने वाले हैं। अगले दिन संसद की कार्यवाही शुरू होते ही शास्त्री जी खड़े हुए। उन्होंने कोई सफाई नहीं दी, ना ही बहाना बनाया। उन्होंने केवल एक फाइल उठाई और कहा, इस दुर्घटना की नैतिक जिम्मेदारी मेरी है। मैं मंत्री हूं, इसलिए मैं इस्तीफा दे रहा हूं। पूरे सदन में सन्नाटा छा गया। किसी को यकीन नहीं हुआ कि कोई मंत्री बिना दबाव के, बिना दोष साबित हुए, सिर्फ नैतिकता के आधार पर इस्तीफा दे सकता है। जब प्रधानमंत्री ने उनका इस्तीफा अस्वीकार करना चाहा, तो शास्त्री जी ने कहा, अगर एक नागरिक की जान गई है तो उसका जवाब किसी को तो देना होगा, और अगर मैं जवाबदेह नहीं हूं तो फिर मंत्री पद का क्या अर्थ है। यह घटना भारतीय राजनीति में ईमानदारी और जिम्मेदारी की एक मिसाल बन गई। आज भी जब सच्चे नेतृत्व की बात होती है तो लाल बहादुर शास्त्री जी की ये कहानी सबसे पहले याद की जाती है।